गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम अंग्रेजी में आप लोगों को सिखाएंगे साउंड ऑफ एनिमल्स एंड बर्ड्स, मतलब प्राणियों और पक्षियों की आवाज़ें जो आपने सुनी होगी। हिंदी में तो आप जानते होंगे क्या कहते हैं, लेकिन अंग्रेजी में क्या कहते हैं हम आपको बताते हैं। चलो, सबसे पहले अ डॉग ब्रेक्स। डॉग ब्रेक्स मतलब डॉग जो है भाव भाव करता है। इसके बाद अ कैट म्याऊ। कैट जो है म्याऊ म्याऊ करती है। अ काउ मूज। उसके बाद अ शीप ब्लेट्स। अ पिग ग्रंट्स। अ डोंकी ब्रेज। अ क्रो काउज। अ कॉक क्रोज। अ डक क्वैक्स। इसके आगे हैं अ हैन क्लक्स, मतलब देखो कुकड़ू को करते हैं ना, बोलते हैं ना मुर्गा कुकड़ू को करता है, तो वही है क्लक्स। अ पिजन कूज। अ लॉयन रोर, मतलब दहाड़ना। अ हॉर्स निगर्स। एन एलिफेंट ट्रम्पेट्स। अ गॉड ब्लेड्स। चलो, अभी उसके आगे है फन टाइम। कोष्टक में दिए हुए शब्दों का उपयोग करके प्राणियों और पक्षियों के नाम लिखिए और उनकी आवाज़ों के साथ जोड़िए। अब ये देखिए, यहाँ पर नाम लिखा है पिजन, एलिफेंट, हॉर्स, लॉयन, गोट, कॉक और काउ। तो आपने इनका नाम जो है पहले स्पेलिंग इनके नीचे लिखनी है और उसके बाद उनको जो आवाज़ें करते हैं उससे जोड़ना है। जैसे एक यहाँ पे जोड़ा, आपको उदाहरण दिया गया है एन एलिफेंट। एन एलिफेंट को कहाँ से जोड़ रखा है? ट्रम्पेट्स। एलिफेंट ट्रम्पेट्स। अब यहाँ पर जो है ये लॉयन है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे लॉयन। तो लॉयन को किससे जोड़ेंगे? रोर, मतलब लॉयन जो है दहाड़ता है। उसके बाद नीचे है कोष्टक में दिए हुए शब्दों का उपयोग करके प्राणियों पक्षियों के नाम लिखिए और उनकी आवाज के साथ जोड़िए। ये है डोंकी, डक, कैट, पिग, क्रो, शीप, हैन एंड डॉग। इसमें जो है नीचे आपको फोटो दी गई है, एक कुत्ते की फोटो है, इधर बिल्ली की है। आपको इनका नाम लिखना है, उसके बाद वो कौन सी आवाज़ें करते हैं वो लिखना है। यहाँ पे जैसे आपने लिखना है अ डॉग, तो यहाँ पे डॉग की स्पेलिंग लिखेंगे डॉग। तो डॉग को किससे जोड़ेंगे? ब्रेक्स। डॉग क्या करता है? ब्रेक्स, मतलब भाव भाव करता है। उसके बाद बिल्ली है कैट, ए शीप, डोंकी, पिग, डक, क्रो एंड हैन। तो आपको मैंने इनके बारे में बताया। आप लोगों को ध्यान पूर्वक पढ़ करके, उनकी आवाज़ें सुन करके, पढ़ करके और फिर आपको ये सारे एक दूसरे से मैच करना है। चलो, आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करती हूँ। थैंक यू।